व्यूअर्स तमाम दोस्त खैर वाफिया से होंगे, जहाँ भी होंगे अल्लाह ताला के हिफ्ज़ो अमान में होंगे। मैं हूं मोहम्मद जुनैद गोट फार्म से डेरा गाजी खान से। माशाल्लाह आप दोस्तों को आज एक गुलाबी ब्रीड लेके आए हैं माशाल्लाह, बिल्कुल तोते फेस में। आप दोस्त बकरा चेक करें माशाल्लाह, दांतों में 2 दांत है माशाल्लाह। जिस भाई को चाहिए ना नंबर नोट करें, अभी कॉल करें, इंशाल्लाह आपको बहुत ही फायदा होगा। चीज आप दोस्त चेक करें माशाल्लाह, झालर भी देखें, बकरे की हुस्न और फेस चेक करें, इधर देखें माशाल्लाह। दांतों में अभी नया 2 दांत हुआ है माशाल्लाह, बच्चा बकरा इधर देखें, अभी नया हुआ है माशाल्लाह। लाजवाब चीज है। हाइट और लेंस भी देखें बकरे की माशाल्लाह, वजन भी देखें, खूबसूरती देखें माशाल्लाह। गुलाबी ब्रीड है मेरा भी, जिस भाई को चाहिए नंबर नोट करें 0336 786 6148। मेरे प्यारे दोस्तों, वीडियो आपको अच्छी लगे आगे दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लाइक कमेंट दिल से दबाना है, आगे दोस्तों के साथ भी ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मेरे प्यारे भाई, मेरे प्यारे भाई, मेरे यूट्यूब चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइबर लाइक कमेंट दिल से देना है माशाल्लाह। आप दोस्त ब्रीड देखें, बकरा आप दोस्त चेक करें, हुस्न का शहजादा माशाल्लाह। बकरे का कपड़ा चेक करें माशाल्लाह, लाजवाब चीज है। फेस देखें और हुस्न चेक करें मेरे प्यारे भाई। मेरे प्यारे भाई, एक बकरा लेके आए हूँ आप दोस्तों के लिए, बहुत ही अच्छा बकरा, पाकिस्तान का बड़ा और मुंदरी का नग माशाल्लाह। चीज आप जो चेक करें मेरे प्यारे भाई, वीडियो आपको अच्छी लगे लाइक कमेंट दिल से करना है। जिस भाई को चाहिए मुझसे रब्ता करें, नंबर वीडियो में दे दिए, स्क्रीन के ऊपर भी मेरे 2 नंबर आपको नजर आ रहे होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, चस्के वाली पार्टी से मैं माजरत करता हूँ, जिसको ये बकरा चाहिए ना वो ही मुझसे रब्ता करें माशाल्लाह। माशाल्लाह दोस्तों, आप बकरा चेक करें, ब्रीड के लिए लेना चाहें चाहे 2024 की कुर्बानी के लिए लेना चाहें माशाल्लाह, कीमत बिल्कुल मुनासिब होगी। जो भाई साहब तो पहले रब्ता करेगा उसी के साथ डील होगी, कॉल पे कीमत भी बताएंगे। पहले आप दोस्त बकरा चेक करें, लाजवाब चीज है माशाल्लाह, गुलाबी ब्रीड, गुलाबी होंटू में आ रहा है बकरा माशाल्लाह। हाइट और लाइन्स देखें, बिल्कुल अच्छा बप्पल शेर बकरा मेरे प्यारे भाई। झालर भी देखें, बकरे का हुस्न भी देखें। इंशाल्लाह मेरे प्यारे दोस्तों, आपको जिस भी नस्ल का जानवर चाहिए ना, मुंद्रा चाहिए, छतरा चाहिए, चाहे अबलक बीतल बकरियां चाहिए, जिस भी नस्ल का आपको जानवर चाहिए, 2024 और 2025 की कुर्बानी के लिए खस्सी बकरे आंडू चाहे खस्सी चाहिए, मेरे प्यारे दोस्तों आप कॉल करें, मोहम्मद जुनैद भाई से रब्ता करें। इंशाल्लाह आपको 10 to 20 हज़ार मुनासिब रेट में इंशाल्लाह कार्गो कराना चाहते हैं, चाहे फार्म पे आना चाहते हैं मेरे प्यारे भाई, फार्म पे आना चाहते हैं फार्म पे आ सकते हैं, फार्म पे नहीं आ सकते तो कार्गो भी पूरे आल पाकिस्तान में अवेलेबल है माशाल्लाह। हुस्न का शहजादा बकरा है, बकरा आप दोस्त चेक करें, लाजवाब चीज है मेरे प्यारे भाई। मेरे प्यारे दोस्तों, जिसको चाहिए ना आप अभी रब्ता करें, 1 घंटे का आपके पास टाइम है। बकरा आप दोस्त देखें, वीडियो आपने एंड तक देखनी है मेरे प्यारे भाई, लाजवाब चीज है माशाल्लाह, हुस्न का शहजादा। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, वीडियो में नंबर में बता दिया है, इधर देखें माशाल्लाह मेरे प्यारे भाई, हुस्न का शहजादा बकरा आपको दिखाया, मुंदरी का नग माशाल्लाह, लाजवाब चीज है मेरे प्यारे भाई। अभी दांतों में 2 दांत है, इस तरह का बकरा 4 दांत और 6 दांत होता है मेरे प्यारे दोस्तों। मिलते हैं फिर अगली नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो आपने एंड तक देखनी है, अभी कॉल करें, इंशाल्लाह आपको मजा आएगा।